प्रैक्टिस खूब करो, है ना। अभी बोर्ड्स में टाइम है। अभी फेब्रवरी वाले एग्जाम पे फोकस करो, जो फेब्रवरी में तुम्हारा पहला मेंस होने वाला है। बहुत ज्यादा तुम्हारे माइंड को वो मतलब कॉन्फिडेंस को हेल्प करेगा अगर तुम 99 परसेंटाइल के आसपास लाते हो। तो तुम्हारा श्योर शॉट आईआईटी में होने वाला। और 99 परसेंटाइल लाना कोई बड़ी बात नहीं है। यू जस्ट नीड टू फोकस एंड चैनलाइज योर एफर्ट्स। अभी जो तुम लोग स्कोर ला रहे हो 200 के आसपास, दैट इज यू नो फिनोमिनली गुड। और वो सब क्वेश्चंस जो हम लोग देते हैं वो सब मेंस के लेवल के होते हैं या मेंस से अच्छे ही लेवल के होते हैं। तो प्रैक्टिस करो अच्छे से। और 3 आवर्स का वो रेगुलर प्रैक्टिस होना चाहिए। मैं फेब्रवरी के पहले 7-8 टेस्ट तो तुमको करवा दूंगा, मतलब एवरी संडे। लेट मी प्लान, है ना। अगले संडे से इसको करते हैं, तो तुम लोग खूब प्रैक्टिस करो, खूब क्वेश्चंस करो, रिविजन्स करो। 11th क्लास का जो चैप्टर्स है वो अभी अभी हम लोग तो कर ही रहे हैं। वो फेब्रवरी तक तुम्हारा पूरा हम कवर करा देंगे, है ना। जितने भी पोर्शन, जितने भी चैप्टर्स हैं, तो 11th क्लास के शुरू के जो चैप्टर्स हैं रोटेशन तक के, वो सारे क्वेश्चंस बार बार प्रैक्टिस करो, है ना। और अपने से भी आगे का भी अगर पढ़ना है तो अपने से भी जितना तुम पढ़ रखे हो 11th में उसको रिवाइज करके रखो। बाकी मैं कराऊंगा ही तुम लोगों को रिवाइज। रिविजन्स चैप्टर वाइज अपना डेट के हिसाब से बना लो। तुम्हारा एक पूरा रूटीन बना होना चाहिए कि आज 9 तारीख है, 10 तारीख, ऐसे डेट वाइज पूरा बना लो। और किस दिन कौन सा चैप्टर रिवाइज करोगे। भाई जिस लेवल तक ही रिवाइज करना है, अरे जितना तुमसे हो पाएगा उतना ही करोगे, है ना। सब चीज तो कोई भी नहीं पढ़ सकता है आईआईटी के लिए। तो व्हाट इज नेसेसरी कि ऑल द चैप्टर शुड बी रिवाइज्ड प्रॉपरली। तो रिविजन्स जो है तुम्हारा पूरा थ्योरी अच्छे से रिवाइज होना चाहिए। 12th क्लास तो तुम लोग रिवाइज कर ही रहे हो क्योंकि तुम बोर्ड एग्जाम लिख रहे हो। 11th क्लास का रिवीजन प्रॉपर होना चाहिए, डेट वाइज चैप्टर वाइज लिख के नाम। तुम लोग फेब्रवरी के 15 तारीख तक तुम्हारा पूरा रिवीजन खत्म हो जाना चाहिए। चलिए फोकस करते हैं अब आज के इस पे। So dual nature of radiation and matter, photon theory of light. A photon is a particle of light moving with a speed of 3 into 10 to the power 8 meter per second in vacuum. तो particle of light है basically, है ना. Now the speed of a photon is independent of frame of reference. This is basic postulate of theory of relativity. ठीक है, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी ये कहता है कि जो स्पीड ऑफ फोटोन या स्पीड ऑफ लाइट है दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रेम ऑफ रेफरेंस। द रेस्ट मास ऑफ अ फोटोन इज जीरो। फोटोन का अपना जो मास होगा वो जीरो होता है। फोटोन्स डू नॉट एग्जिस्ट एट रेस्ट, है ना। रेस्ट पे वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। अकॉर्डिंग टू प्लैंक द एनर्जी ऑफ द फोटोन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी। सो एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी। अगर इक्वलिटी साइन से रिप्लेस करें तो एच न्यू के बराबर आएगा। एच कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है जिसको प्लैंक कांस्टेंट कहते हैं। न्यू को हम लोग सी बाय लैम्डा हम लोग लिख सकते हैं, तो ई इज इक्वल टू एच सी बाय लैम्डा भी हो गया। और E इज इक्वल टू एच सी बाई लैम्डा ई। अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन वोल्ट में बात कर रहे हैं तो 12400 बाय लैम्डा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना। ना एच सी बाई ई इज 12400 लैम्डा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंगस्ट्रॉम, ऐसे लिखते हैं ना। वेयर E इज द एनर्जी ऑफ फोटोन, C इज स्पीड ऑफ लाइट। ये उतना ज्यादा यूजफुल नहीं है, ये दोनों ज्यादा यूजफुल है। E is the charge on electron, H is Planck constant 6.62 into 10 to the power minus 34 joules second, nu is frequency, lambda is wavelength of light। तो बेसिकली तुमने जो एक फॉर्मूला किया भाई कि जो एनर्जी है, एनर्जी E इज इक्वल टू एच न्यू इज इक्वल टू एच सी बाय लैम्डा। ठीक है ना। इफेक्टिव मास ऑफ फोटोन इज E इज इक्वल टू एम सी स्क्वायर होता है, तो M इज इक्वल टू E बाई सी स्क्वायर हो गया। E इज एच सी बाई लैम्डा इंटू सी स्क्वायर, सी कैंसिल हो गया, H बाई सी लैम्डा। ठीक है। सो मास इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ। सो मास ऑफ वायलेट लाइट इज ग्रेटर देन मास ऑफ रेड लाइट, क्योंकि वेवलेंथ रेड लाइट का ज्यादा है तो मास उसका कम होगा। तो मास ऑफ वायलेट लाइट फोटोन इज ग्रेटर देन मास ऑफ रेड लाइट फोटोन। नाउ लाइन लीनियर मोमेंटम ऑफ फोटोन P इज इक्वल टू E बाय C और एच न्यू बाय सी या H बाय लैम्डा हो गया। ग्राफ अगर हम देखेंगे, अब देखो इन सब से हम लोग को पता चलता है मोमेंटम क्या है। मास से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, E से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। E इज द एनर्जी बेसिकली।
And energy of photon is directly proportional to mass. Wavelength of wave associated to photon is inversely proportional to momentum. तो ये सब रिलेशन हम लोग को ग्राफ को समझने में मदद करेगा. तो आप ये देखिए कि P बिकॉज ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू M और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू E है, तो ये यहाँ पे ये P इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू M है, तो मोमेंटम और मास के अगेंस्ट ग्राफ बनाओगे स्ट्रेट लाइन मिलेगा, मोमेंटम और एनर्जी के अगेंस्ट ग्राफ बनाओगे वो भी स्ट्रेट लाइन मिलेगा. उसके अलावा एनर्जी ऑफ फोटोन मास से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो एनर्जी वर्सेस मास ग्राफ बनाओगे वो भी स्ट्रेट लाइन मिलेगा. वेवलेंथ और मोमेंटम जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो वेवलेंथ और मोमेंटम का जो ग्राफ होगा वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है. वेवलेंथ और मास इनवर्सली प्रोपोर्शनल है और वेवलेंथ और ई इनवर्सली प्रोपोर्शनल है. तो इसीलिए ये सब आप देखिए ये जो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है उस फॉर्म में है. और लैम्डा को 1/p के रेस्पेक्ट, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1/p है, तो लैम्डा और 1/p के अगेंस्ट ग्राफ बनाएंगे तो दैट विल बी ए स्ट्रेट लाइन. लैम्डा और 1/m के बीच में ग्राफ है वो भी स्ट्रेट लाइन है. लैम्डा और 1/e के बीच में ग्राफ है वो भी स्ट्रेट लाइन है. Now, photon can collide with material particles like electrons. During these collisions, the total energy of the total momentum remains constant. ठीक है. So, ये जो फोटोन है, it can collide with material particles like electrons. During these collisions, the total energy and total momentum remain constant. तो basically elastic collision हो रहा है. Energy of light passing through per unit area per unit time is known as intensity of light. तो energy per unit area per unit time, energy by area into time is power by area. Energy per unit time power होता है, power by area. So that is intensity. So P is power of source, A is area, T is time, E is energy incident in time t. है ना. एनर्जी इंसिडेंट इन टाइम t मतलब h nu into number of photons, n number of photons in t टाइम हम लोग निकाल रहे हैं. तो इंटेंसिटी जो हम लोग P by A लिख रहे हैं, P को E by AT लिख रहे हैं, E को n into h nu डिवाइडेड बाय AT कर लेंगे. ठीक है. और नंबर ऑफ फोटोन्स पर यूनिट टाइम है ना बाय टी इज इक्वल टू स्मॉल एन से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं. तो स्मॉल एन इज नंबर ऑफ फोटोन्स पर यूनिट टाइम. ठीक है. नंबर ऑफ फोटोन्स इंसिडेंट पर यूनिट टाइम. सो फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 P by A है ना इज इक्वल टू n इंटू एच न्यू बाय ए. तो ये जो हम लोग को आ रहा है, तो n स्मॉल n क्या हो जाएगा, P बाय ए, P बाय एच न्यू, ए और ये कैंसिल हो गया, तो P बाय एच न्यू हो गया, और न्यू को C बाय लैम्डा लिख सकते हैं, तो P इंटू लैम्डा बाय एच सी हो जाएगा. सो P इंटू लैम्डा बाय एच सी का वैल्यू हम लोग कैलकुलेट करके उसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं. सो ये इंटेंसिटी ऑफ लाइट और ये सब नंबर ऑफ फोटोन्स इंसिडेंट पर यूनिट टाइम ये सब निकलता है. 10th वाला है when photons fall on the surface they exert a force and pressure on the surface. This pressure is called radiation pressure. Force exerted on perfectly reflecting surface. Let n be the photons striking number of protons striking the surface in time t. So momentum P is equal to h by lambda. Okay. तो मोमेंटम P इज इक्वल टू h बाय लैम्डा, दिस इज इंसिडेंट फोटोन का, और जो रिफ्लेक्टेड फोटोन है वो भी h बाय लैम्डा आएगा. सो मोमेंटम बिफोर स्ट्राइकिंग द सरफेस इज एन एच बाय लैम्डा, और आफ्टर स्ट्राइकिंग द सरफेस इज माइनस एन एच बाय लैम्डा. क्यों? क्योंकि डायरेक्शन चेंज करके आप इस डायरेक्शन को पॉजिटिव लेते हैं, इधर हम लोग नेगेटिव लेते हैं. तो पॉजिटिव डायरेक्शन है तो ये एन एच बाय लैम्डा हो गया,
और नेगेटिव डायरेक्शन में माइनस एन एच बाय लैम्डा। Now change in momentum of photons is P2 minus P1. So this is minus 2nh by lambda. But change in momentum of surface delta P is equal to 2nh by lambda. ठीक है, तो चेंज इन मोमेंटम ऑफ फोटोन्स ये है, और मोमेंटम ऑफ सरफेस जो है वो पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में। ना फोर्स ऑन सरफेस अगर हम लोग निकालेंगे तो चेंज इन मोमेंटम पर यूनिट टाइम, तो 2nh बाय लैम्डा इंटू टी कर लिए तो ये फोर्स निकल गया हमारा। सो एन बाहर कर लोगे, एन बाई टी, स्मॉल एन बाहर कर लिया, 2h बाय लैम्डा। सो एन इंटू 2h बाय लैम्डा वो हमारा फोर्स ऑन सरफेस हो गया। बट नंबर of photons striking the surface per unit time is p lambda by hc। अभी हम लोग ये पीछे वाले इसमें किए थे लास्ट स्लाइड में। सो उसको अगर हम लोग रिप्लेस कर लेते हैं, स्मॉल एन हम लोग निकाले थे p lambda by hc, उसको हम लोगों ने रिप्लेस कर दिया यहाँ पे। तो अब f इज इक्वल टू 2h बाय लैम्डा इंटू पी लैम्डा बाय एच सी। लैम्डा लैम्डा कट गया, एच एच कट गया, तो 2p बाय c हो गया। नाउ प्रेशर इज फोर्स बाय एरिया, तो 2p बाय ca हो गया है ना। p बाय a हमारा इंटेंसिटी होता है, तो 2i बाय c हो गया। सो दिस इज द प्रेशर क्रिएटेड। नाउ फोर्स एक्सर्टेड ऑन परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस, है ना, वो परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस था। परफेक्टली एब्जॉर्बिंग सरफेस में इंसिडेंट फोटोन ये है, नो रिफ्लेक्टेड फोटोन, तो P2 जीरो हो जाएगा ना, एब्जॉर्ब हो गया। तो अब फोर्स क्या है, P1 माइनस P2 बाई टी, सो NH बाय लैम्डा, ठीक है, माइनस जीरो बाई टी, तो एन बाय, तो एन एच बाय लैम्डा, और एफ इज इक्वल टू पी बाई सी। वहां पे 2p बाई सी था, यहाँ पे p बाई सी है, और प्रेशर यहाँ पे I बाई सी हो जाएगा। तो जब एब्जॉर्बिंग सरफेस है तब जो प्रेशर होगा और फोर्स होगा हाफ होगा इसका, जो परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वहां पे जो वैल्यूज है उसके बिल्कुल हाफ वैल्यू यहाँ पे होता है। क्लियर है बच्चों? अब ये किसी एंगल पे अगर इंसिडेंट हो रहा है लाइट, सो व्हेन अ बीम ऑफ लाइट इज इंसिडेंट एट एन एंगल थीटा ऑन परफेक्टली रिफ्लेक्टिंग सरफेस, तो ये इंसिडेंट फोटोन हो गया इस डायरेक्शन में, और रिफ्लेक्टेड फोटोन इधर हो गया। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस इज एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन यहाँ पे भी। और जो फोर्स होगा वहां जो 2p बाई सी था वो 2p बाई सी कॉस थीटा हो जाएगा, कॉस कॉम्पोनेंट। साइन कॉम्पोनेंट तो कुछ कुछ कोई भी फोर्स नहीं प्रोवाइड करेगा क्योंकि इसी डायरेक्शन में चला जा रहा है, राइट। बट कॉस कॉम्पोनेंट जो है इट इज प्रोवाइडिंग दैट फोर्स, सो 2p बाई सी इंटू कॉस थीटा, और n बाय, ठीक है, n इंटू 2h बाय लैम्डा, और ये कॉस थीटा, ठीक है। और F इज इक्वल टू 2ia cos थीटा अपॉन सी, राइट। फोर्स अगर हम लोग निकालेंगे तो इसको 2ia cos थीटा अपॉन सी करेंगे, और F बाय प्रेशर 2i cos थीटा बाय सी हो जाएगा। तो वहां पे जो जो 2ia अपॉन सी था, राइट, इस केस में वहां पे एक cos थीटा का टर्म आ गया साथ में, और उसी तरह प्रेशर में भी एक cos थीटा का टर्म आ गया। Now we'll do question based on whatever we have done अभी। ये सब फॉर्मूले हेल्प करेगा आपको समझने, मतलब क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। पहला वाला क्वेश्चन, द पावर ऑफ अ बल्ब इज 60 मिलीवॉट, so the power is equal to 60 into 10 to the power minus 3 watt, and the wavelength of light is 6000 angstrom, so 6000 10 to the power minus 10, 6 into 10 to the power minus 7 meter।
उसके बाद कैलकुलेट द नंबर ऑफ फोटॉन्स पर सेकेंड एमिटेड बाय द फोटोन, बाय द बल्ब। स्मॉल एन का वैल्यू हम लोग को निकालने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। सो हमें पता है पावर P इज इक्वल टू, है ना, हम लोग जो अभी सॉल्व किए थे, पावर P इज इक्वल टू एन एच न्यू होता है, ठीक है। पावर P का जो फॉर्मूला था एन एच न्यू था। So power P is equal to NH nu. So this is equal to NHC by lambda, और P is equal to N हमें निकालना है, H है 6.62 into 10 to the power minus 34, 3 into 10 to the power 8, lambda is 6 into 10 to the power minus 7। P का वैल्यू भी हमें पता है, सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं, मतलब 60 into 10 to the power minus 3, 6 into 10 to the power minus 7 divided by 6.62 into 10 to the power minus 34, 3 into 10 to the power 8 is equal to n। Okay. Now small n हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं यहाँ पर से। This will be 60 into 6 divided by 6.62. This इसको आप कीजिए, लिखिए, मैं 2 मिनट में ज्वाइन बैक करता हूँ।
सॉरी बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये सेकंड क्वेश्चन कह रहा है द इंटेंसिटी ऑफ अ सनलाइट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ is 1400 watt per meter square. Assuming the mean wavelength of sunlight to be 6000 angstrom, calculate the photon flux. Photon flux मतलब जो एनर्जी पर यूनिट एरिया जो हो जाएगा पर यूनिट एरिया arriving at 1 meter square area on earth surface perpendicular to light radiations. और उसके बाद सेकेंड पार्ट में द नंबर ऑफ फोटोन्स emitted from the sun per second assuming the average radius of earth's orbit to be 1.49 into 10 to the power 11 मीटर। ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पे एनर्जी ऑफ फोटोन निकालेंगे पहले। एनर्जी ऑफ फोटोन इज इक्वल टू, यहाँ पे इंटेंसिटी दे रखा है, एनर्जी ऑफ फोटोन E is equal to hc by lambda. So h is 6.634 10 to the power minus 34. C is 3 into 10 to the power 8 divided by lambda, that is 6000 angstrom. So 6000 into 10 to the power minus 10. So this is 18 and minus 16. So this is equal to 3.317 into 18 और ये -3 हो जाएगा, 15 हो जाएगा, तो -34 -19 10 to the power -19 हो गया। ये एनर्जी ऑफ फोटोन हो गया। फोटोन फ्लक्स is given as so photon flux, अच्छा, intensity I is equal to number of photons passing per second h nu divided by a। ये हम लोगों ने निकाला हुआ है इंटेंसिटी वाला जो हम लोग डेरिवेशन कर रहे थे। सो h nu by a है, तो n by a is basically photon flux, n by a। तो बेसिकली
photon flux is n upon a, which is equal to h nu upon intensity I. तो h nu मतलब एनर्जी अपॉन I, E अपॉन I हो जाएगा. So this is equal to, एनर्जी हम लोगों ने निकाल लिया 3.317 10 to the power minus 19, और ये दिस इज 1400 जूल्स पर सेकेंड. सर फोटोन फ्लक्स जो होगा वो इंटेंसिटी बाय ई होगा ना. इंटेंसिटी, अच्छा उल्टा कर दिया ना मैंने. आई बाय एच नहीं हो जाएगा, एच न्यू आके यहाँ पे डिवाइड होगा, तो एन बाय ए इज इक्वल टू आई बाय एच न्यू है. सो दिस इज इक्वल टू 1400 by 3.317 into 10 to the power minus 19. So 4.22 10 to the power 21, ये हमारा फोटोन्स पर सेकेंड, फोटोन फ्लक्स हो जाएगा. सो फोटोन्स पर यूनिट एरिया, फोटोन फ्लक्स हो गया हमारा. ठीक है, ये ए पार्ट हो गया. अब सेकेंड पार्ट में हमें कह रहा है, बी पार्ट में, नंबर ऑफ फोटोन्स एमिटेड फ्रॉम द सन पर सेकेंड एज्यूमिंग द एवरेज रेडियस ऑफ द अर्थ ऑर्बिट टू बी दिस मच. ठीक है, सो number of photons emitted per second, small n, is equal to P upon E. Where P is power upon E. Power is intensity into area divided by A. तो small n is equal to, बेसिकली क्या है कि तुमने जो ये निकाला है n by A, उसको एरिया से मल्टीप्लाई कर लोगे तो तुमको स्मॉल n निकल के आ जाएगा. सो एरिया यहाँ पे ये रेडियस दे रखा है, तो 4πr² करके हम लोग इसका एरिया निकाल लेंगे. So this is, intensity is 1400, area is 4 pi into radius is 1.49 into 10 to the power 11 का whole square divided by E. हम लोग निकाल चुके हैं 3.317 10 to the power minus 19. So small n is equal to, इसको कैलकुलेट करेंगे, 1400 into 4 pi into 1.49 into 10 to the power 11 square divided by 3.317 10 to the power minus 19. So 1.17 1.18 into 10 to the power 45. So this is the number of photons emitted from the sun per second.
लिख लिया आप लोगों ने? यस सर। थर्ड वाला है कैलकुलेट द एनर्जी in joules of photon having lambda 4000 angstrom in electron volt. देखो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालने के लिए बोल रहा है, तो याद करो हम लोगों ने एक फॉर्मूला किया था, E इज इक्वल टू जो हम लोग एच सी बाय लैम्डा करते हैं, इसको हम लोग लिखते हैं 12400 बाय लैम्डा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंगस्ट्रॉम। तो जब लैम्डा एंगस्ट्रॉम में होता है और एनर्जी हमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए, तो डायरेक्टली ये फॉर्मूला हम लोग लगा सकते हैं। तो लैम्डा देखो यहाँ पे क्या है, एंगस्ट्रॉम में है, एनर्जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चाहिए, तो डायरेक्टली ये लगा लेंगे एच सी बाई लैम्डा करके। हम लोगों को टाइम लगेगा, और पहले हम लोग निकालेंगे, उसके बाद उसको कन्वर्ट करेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, है ना, 1.6 इंटू 10⁻⁻19 से ये करके। तो ये कैलकुलेशन इजी करता है। तो 12400 बाय 4000 इलेक्ट्रॉन वोल्ट डायरेक्टली हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है, एंगस्ट्रॉम एंगस्ट्रॉम आपस में कैंसिल हो गया बेसिकली, ये दोनों, राइट। 4 10 31/10, सो 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो गया। फोटोन्स हैविंग वेवलेंथ इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, वेवलेंथ इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब ये हमें पता चल गया। अब हमको कह रहा है कैलकुलेट द एनर्जी इन जूल्स ऑल्सो। तो ये जो आ गया, इसको हम लोग जूल्स में कन्वर्ट करने के लिए 3.1 इंटू 1.6 इंटू 10⁻⁻19 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। दिस विल बी 4.96 इंटू 10⁻⁻19 joules। लिख लिया बच्चों? यस सर। ये भी सिंपल है ना। इसमें भी वेवलेंथ ऑफ फोटोन दिया हुआ है, कैलकुलेट इट्स एनर्जी। अब वेवलेंथ एंगस्ट्रॉम में दिया हुआ है, तो कैलकुलेशंस को इजी करने के लिए हम लोग वही फॉर्मूला जो यूज करेंगे। सो एनर्जी, अच्छा जूल में पूछा है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, E इज इक्वल टू 12400 बाय 4000। अभी तुरंत तो हम लोगों ने निकाला, सेम चीज है, 4.96 इंटू 10⁻⁻19 आ जाएगा। ये दोनों ऑप्शन एक ही है, कुछ गलत दिया हुआ है। ये अभी तुरंत हम लोगों ने निकाला था, ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा, विच इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंगस्ट्रॉम बेसिकली, इसके साथ ये कैंसिल होके 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट निकलता है, जिसको हम लोग 4.96 10⁻⁻19 जूल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ मोनोक्रोमैटिक now monochromatic source of light operating at 200 watt emits 4 into 10 to the power 20 photons per second. Find the wavelength of light. पावर हो गया 200 watt,
number of photons per second is small n, 4 into 10 to the power 20. हम लोग को वेवलेंथ निकालना है, लैम्डा. ठीक है. सो small n is equal to p lambda upon hc. स्मॉल n इज इक्वल टू पी लैम्डा बाय एच सी. ये हमारा एक फॉर्मूला था. इसमें हम लोग यूज कर लेंगे तो वेवलेंथ निकल के आ जाएगा. तो दिस इज 4 इंटू 10 टू द पावर 20 इज इक्वल टू 200 इंटू लैम्डा बाय 6.634 इंटू 10 टू द पावर -34. So 6.62, sorry, into 10 to the power -34. So lambda is equal to 4 into 10 to the power 20 into 6.62 into 10 to the power -34 divided by 200. So this is 4 into 6.62 13.24 10 to the power -14 और ये 2 -16. Four into 10 to the power 26.62 divided by 200. टेन टू द पावर 20 -14 हो गया और 2 है -16 हो गया. गड़बड़ कर रहे हैं हम लोग. अच्छा, पी लैम्डा बाय एच सी भी है ना, हम लोग सी मिस कर गए. 3 इंटू 10 टू द पावर 8 हम लोग यहाँ मिस कर गए. So 13.24 so lambda is equal to 39.72 10 to the power -8. So 3.972 10 to the power -9 or 4 into 10 to the power -9 meter. So this is, sorry, -7 होगा. So 400 into 10 to the power -9 meter or 400 nanometer. तो ऑप्शन 1 है. क्लियर है बच्चों? Yes, sir.
Next question है, radio station is transmitting waves of wavelength 300 meter. Okay. And so wavelength lambda हो गया 300 meter. If diffracting power of transmitter is 10 kilowatt, power is equal to 10 into 10 to the power 3 watt. Then number of photon diffracted per seconds. तो small n का value निकालना है. So P is equal to n into hc upon lambda. है ना, ये एनर्जी ऑफ वन फोटोन हो गया, नंबर ऑफ फोटोन पर सेकेंड, सो दैट विल गिव यू पावर, दैट इज एनर्जी, टोटल एनर्जी पर सेकेंड. सो एन एच सी बाय लैम्डा हो गया. यहाँ पे वैल्यूज अब हम लोग डाल लेंगे. सो स्मॉल एन इज इक्वल टू पी लैम्डा बाय एच सी. सेम पिछले क्वेश्चन की तरह फॉर्मूला है, 10 इंटू 10 टू द पावर 3. लैम्डा इज 300 मीटर बाय एच सी. So if you put the values 10 to the power 4, 3 into 10 to the power 6 divided by 6.62 into 3 into 10 to the power minus 26. 3 और 3 कैंसिल हो गया, तो 26 632 10 divided by 6.62 1.51 into 10 to the power 31 photons per second. So 1.51 into 10 to the power 31, option 2. सेवेंथ इज सिमिलर टू दिस. सॉल्व करके जल्दी से आंसर बताइए इसका. जूल्स पर सेकेंड कर लेना यहाँ पे ना. मतलब ये पावर का वैल्यू दे रखा है पी. सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे जो पिछले क्वेश्चन में किया था.
फोर्थ 2.5 into 10 to the power 11. हाँ ठीक है, सॉरी, ये फोर्थ वाला ऑप्शन है. सो यहाँ पे भी P इज इक्वल टू n इंटू एच सी बाई लैम्डा हो जाएगा. बस वैल्यूज पुट कर लेना है ना. स्मॉल n इज इक्वल टू P लैम्डा बाय एच सी. 10 to the power minus 7, 5000 into 10 to the power minus 10, 6.62 10 to the power minus 34, 3 into 10 to the power 8. So 5 into 10 to the power 7, 17 minus 3. That's 14. And 6.62 into 3 into 10 to the power minus 26. 10 divided by 2.51 10 to the power. Option 4. Photons per second. चलो विल स्टॉप हियर. इसके आगे हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन नेक्स्ट क्लास में करेंगे. ठीक है, कल की क्लास में करेंगे सुबह.